बहुत ही खूबसूरत दिखेंगे जब क्वैकर, तोता और मुर्गा को जानवरों के साथ मिलाकर हाइब्रिड्स बनाए जाएं। चलिए देखते हैं। नंबर 1, क्वैकर प्लस घोड़ा। Merry Christmas! नंबर 2, तोता प्लस हिरण। Merry Christmas! नंबर 3 को देखने से पहले भारत वाले लाइक और सब्सक्राइब करें और पाकिस्तान वाले लाइक और शेयर करें। कमेंट में बताएं ये वीडियो कैसा लगा। चलिए देखते हैं। नंबर 3, मुर्गा प्लस ऊंट। Merry Christmas!